नमस्ते। द हेल्थ केयर टुडे में आपका स्वागत है। घुटने से अगर आती है कटकट की आवाज़ तो क्या करें? अगर घुटने से आपकी आवाज़ आ रही है कटकट और आपको घुटने में दर्द हो रहा है तो मतलब है कि घुटने में कोई आपको सॉफ्ट टिश्यू का प्रॉब्लम है जो आपको तकलीफ दे रहा है। तो इसका सबसे पहले है कि आप डॉक्टर पास जाके अपना चेकअप करिए। अगर कटकट की आवाज़ आ रही है और आपका घुटना लॉक हो रहा है या पॉपिंग साउंड आ रही है तो इसका सबसे कॉमन कारण है आपका जो घुटने के अंदर की जो गादी होती है उसको मेनिस्कस बोलते हैं, ये फटा होगा और वो मेनिस्कस का टुकड़ा कभी कभी पर्दे की तरह अंदर आके अटक जाता है दोनों हड्डी के बीच में और आपको ये तकलीफ शुरू हो सकती है। इसको हम लॉकिंग या पॉपिंग बोलते हैं। और अगर ये घुटना आपका बार बार अटक रहा है और अगर लॉक हो रहा है तो इसके लिए आपको पहले अपना घुटने का जांच करना चाहिए। एक स्टैंडिंग एक्सरे हम करते हैं। एक्सरे करके समझ में आएगा कि आपका जॉइंट का स्पेस कैसा है, आपका कार्टिलेज का हेल्थ कैसा है। और दूसरा इन्वेस्टिगेशन है वो है एमआरआई स्कैन। एमआरआई करके ही हमें समझ में आता है कि आपका गादी का अगर सीरियस प्रॉब्लम है तो वो कितना फटा है वो समझ में आएगा। और उसके अलग अलग स्टेजेस है। अगर स्टेज 1 और स्टेज 2 है तो दवाई से ठीक हो जाता है। अगर स्टेज 3 आता है तो उसको छोटा दूरबीन का ऑपरेशन लग सकता है जिसमें आपका हम मेनिस्कस को रिपेयर करते हैं। दूसरा कारण है जिससे आपको ये कटकट की आवाज़ आ सकती है वो है लूज बॉडी। जैसे कभी कभी घुटने में आपकी एक पथरी हो जाती है। वो लूज बॉडी एक हड्डी का छोटा टुकड़ा है जो घूमता है और कभी कभी अंदर दो हड्डी के बीच में आके अटक के आवाज़ करता है और दर्द करता है। अगर आपको है, अगर लूज बॉडी का प्रॉब्लम है तो ये लूज बॉडी को हम छोटे दूरबीन के ऑपरेशन से, लेज़र ऑपरेशन से इसको हम निकाल सकते हैं एंड इसमें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। और तीसरी बात, अगर ये आपको कटकट की आवाज़ आ रही है तो कई बार ये आपका लिगामेंट या मसल का स्नैपिंग सिंड्रोम बोलते हैं, जिसमें आपका आईटी बैंड का मसल है वो आपके हड्डी के ऊपर रगड़ता है और आपको ये आवाज़ देता है। अगर ये पेनलेस है तो उसको कुछ नहीं करना है, पर अगर पेनफुल है तो उसको भी हम आगे फिजियोथेरेपी से या एक्सरसाइज करके इसको ठीक कर सकते हैं। तो ये सब कारण थे घुटने में आवाज़ आने के जिससे आपको तकलीफ हो रही है। उसको हम इस उपचार से हम पहले मेन कारण ढूंढिए और वो कारण से उसको हम आगे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।